दोस्तों यह पति और पत्नी जॉगिंग करते हुए घर की तरफ जा रहे थे। तभी उन पति और पत्नी को पेड़ पर कुछ रुपए टके हुए दिखाई देते हैं। तभी यह पति और पत्नी उछल के उन रुपए को उतारने लगते हैं। उस उछल कूद से पति और पत्नी को कोई सफलता नहीं मिलती। तभी यह लड़की अपनी पति के जूते को भी पेड़ पर टांग देती है और यह लड़का सब देख रहा होता है। तभी यह लड़की मायूस हो जाती है। फिर यह लड़का अपनी पत्नी को वह पाइप को लाने को कहता है और वह लड़का पाइप को भी पेड़ पर टांग देता है। तभी इस लड़की को एक कुर्सी दिखाई देती है। फिर जो इस कुर्सी के साथ यह लड़की करने वाली है वह देखने से पहले, हे मेरे प्रभु, जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसकी माता पिता की उम्र को बढ़ा देना। लेकिन उसके लिए करना क्या पड़ेगा? वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट में हर हर महादेव लिखना पड़ेगा। फिर यह लड़की उस कुर्सी को भी पेड़ पर टांग देती है। तभी यह लड़का गुस्सा हो जाता है और उस लड़की के पीछे भागने लगता है।